बने चाहिए आपके लिए ताकि आप किचन साफ रखो, बहुत सारा लाए। और ये शनेल मेरे लिए ताकि मैं अच्छा स्मेल करूं जब आप मेकअप करो। और आपके लिए ये मेकअप, सबसे महंगा मेकअप लाया है मैंने। अरे वो भी मैं इतनी भिखारी हूँ क्या? और ये देखो मुझे क्या मिला। कहाँ से खरीदा? खरीदा? ये ये नहीं पूछा कि वो खरीद के लाया, कि वो खरीद के लाया, वो खरीद के लाया। ये थोड़ी खरीद से मिलता है। कहाँ मिलता है? कहाँ मिलता है? जब आप मेहनत करते हो और आपके 100,000 सब्सक्राइबर्स होते हैं जेन्युइनली, तभी मिलता है। थैंक यू टू ऑल माय सब्सक्राइबर्स, थैंक यू सो मच। आप लोगों की वजह से हमको ये YouTube सिल्वर बटन मिला। चलो चलो आप 1 मिलियन कर देते हैं जल्दी से। 1 2 3 टाडा। एंड ये मैं फ्रेम करके रखूंगी। वाह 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 वाह।